दोस्तों, आज हम लोग एक OBS का बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे। ये बहुत बार आ जाता है, कभी कभी दिक्कत करता है बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे क्या होता है ना कि देखिए, अभी OBS हम ओपन किए तो OBS में रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो OBS में क्या हो रहा है कि जो हम लोग का माइक है, इस माइक का जो एक मैक्सिमम कैप आ जा रहा है, मतलब उससे ज़्यादा साउंड आ नहीं रहा है। देखिए, हम बात करेंगे जोर से, माइक चेक, हेलो हेलो। देखिए इस जो येलो आप देख रहे हैं, इस जगह पे ये माइक आके अटक जा रहा है। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। इसको मिनिमाइज कर देते हैं। तो इसमें देखिए, आप सिंपल सेटिंग्स सर्च करना है, ठीक। सेटिंग्स ओपन करना है। सेटिंग में अगर आ गए तो यहाँ पे डायरेक्ट जाए साउंड, ठीक है। यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा साउंड, इसमें क्लिक करना है, ठीक। अब यहाँ पे आप जो भी इनपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस आपको यहाँ पे लिस्ट आ जाएगा कि कौन सा इनपुट डिवाइस है, ठीक। साउंड में, साउंड के लिए सिर्फ आएगा। जैसे एक HD वीडियो, ये हम लोग का माइक्रोफोन जो है उसका आ रहा है। माइक्रोफोन जो ओरिजिनल जो लैप मतलब कंप्यूटर है उसका जो इनपुट है उसका, और एक जो हम लोग ये यूज़ कर रहे हैं माइक्रोफोन, उसका आ रहा है। तो कुछ नहीं, बस माइक्रोफोन का अगर आप OBS में सिलेक्ट किया हुआ है, जैसे यहाँ पे भी ग्रीन एरो सिलेक्ट किया हुआ है, तो यहाँ पे माइक्रोफोन में जाके सिलेक्ट करना है कि यहाँ पे इनपुट वॉल्यूम जो दिखेगा आपको, ये कहीं कम होगा, 100% नहीं होगा, ठीक है। ये कहीं 50 या 60 या 40, जैसे ये इसका और कम कर देंगे ना, तो देखिए ये और कम हो जाएगा। हेलो हेलो, ठीक है। कैप और भी नीचे आ गया। हाय, यहाँ पे अभी -40 डेसिबल में आके अटक जा रहा है। तो यहाँ पे कुछ नहीं करना है, इसको आप 100% कर दीजिए। तो देखिए, हेलो हेलो, अब कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं है, वो पूरा जितना आपका साउंड आ रहा है रिकॉर्डिंग पूरा रिकॉर्ड हो जाएगा, ठीक है। ये सिंपल इशू हो रहा था, तो कुछ बस ऐसे ही नॉर्मल ठीक हो गया, ठीक। थैंक यू। और ऐसे ही नेक्स्ट टिप्स पाने के लिए देखते रहिए।